नारद गीता श्री रामचरितमानस से चौपाई देखी रामति रुचि तलावा मजनू की न परम सुख पावा देखी सुंदर तरुवर शाये बैठे अनुज श्री तरुगुराय तह पुनि सकल देव मुनियाय स्तुति करी निज धाम सिदाये बैठे परम प्रसन्न कृपाला कहत अनुज सन कथा रसाला विरहवतन भगवत ही देखी नारद मन वा सोच विशेषी मोर साप करी अंगीकारा सहत राम नाना दुखवारा ऐसे प्रभु ही विलो की जाई पुनि नावन ही यह सब स्वरूप आई यह बिचारी नारद करवी ना गए जहाँ प्रभु सुखा सी नागावत रामचरित मृदुवानी प्रेम सहित वह वांति वकानी करत दंडवत लिए उठाई राखे बहुत वार उर लाई स्वागत पूछी निकट बिठारे लक्ष्मण सादर चरण पखारे दोहा नाना विधि विनती करी प्रभु प्रसन्न जिय जानी नारद बोले वचन तव जोरी सो रूह पानी चौपाई सुनि उदार सहज रघुनायक सुंदर अगम सुगम वरदायक देहु एक बार माघ्यु स्वामी जद पी जानत अंतर जामी यानुहु मुनि तुम मोर सुहाउ जन सन कबहु की करु दुराउ कवन वस्तु असि प्रिय मोहि लागी जो मुनि वरना सकु तुम मागी जन कहु कशु देव नहीं मोरे अस विश्वास तजु जनि बोरे तब नारद बोले हर्षाई अस वर मांगु करु ठिठाई यदपि प्रभु के नाम अनेका श्रुति वह कधिक एक ते का राम सकल नाम अनहते अधिका होई नाथग खग गण वधिका दोहा राका रजनी भक्ति तव राम नाम सोई सोई अपर नाई उड़गन विमल वसु भगत उर्व्योम एवं अस्तु मुनि सन केहु कृपा सिंधु रघुनाथ तव नारद वन हर्षति प्रभु पद नाहु मात चौपाई अति प्रसन्न रघुनाथ ही जानी पुनी नारद बोले मृदु वाणी राम जवी परेहु निज माया मोहियु मोहि सुनु रघुराया तब विवाह में चाहो किन्हा प्रभु के ही चारण करे ना दिन्हा सुनु मुनि तोहि कहु सहरोसा वजी जे मोहि तजी सकल भरोसा करु सदा तिन्ह के रखवारी जिमी बालक राखे महतारी गह सी सुवच अनल रईदाई तह राखी जननी उर गाई प्रोण वये तोहि सुर पर माता प्रीति करी नहीं पाछिली वाता मोरे प्रोण तन्य सम ज्ञानी बालक सुत समदा समानी यनि मोरे वल निच वरताही दुहु कह काम क्रोध रिपुआही यह विचारी पंडित मोहि वजी पायु ज्ञान भगति नहीं तजही दोहा काम क्रोध लोवादी लोवादी मद प्रबल मोह के दारी तिन्ह मह अति दारुण दुखद माय रूप नारी चौपाई सुनि मुनि कह पुराण श्रुति संता मोह विपन कहु नारी वसंता जप तम नेम जलाश्रय जारी होई ग्रीषम सोशयी सब नारी काम क्रोध मद मत सर्वोका इन्हीं हर्ष प्रद वर्षायिका दुर्वासना कुमुद समुदाय तिन्ह कह सरद सदा सुखदायी धर्म सकल सर सिरु वृंदा होई हिम तिन्ही देह सुख मंदा पुनि ममता जवास बहुताई पलु ही नारी शिशिर ऋतु पाई पाप उलूक निकर सुखकारी नारी निवड रजनी अधियारी बूंदी वल शील सत्य समीना वंशी सम स्त्री कही परवीना दोहा अवगुण मूल सुन प्रदा प्रमदा सब दुख खानी ताते किन निवारण मुनि मैं यह जीव जानी छुपाई सुनि रघुवती के वचन सुहाये मुनि तन पुलक नयन वरियाए कहन प्रभु कबू प्रभु के असी रीति सेवक पर ममता रू प्रीति जेना वजी अस प्रभु ब्रह्म त्यागी ज्ञान रंक नर मंद अवागी पुनि सादर बोले मुनि नारद सुनु राम विज्ञान विसारद संतन के लक्षण रघुवीरा कहु नाथ वंजन वीरा सुनु मुनि संतन के गुण कहु जिनते मैं उन्ह के वस रहु षट विकार चित अनग कामा चल किंचन सुचि सुखदामा अमित वोदस अनिमित वोगी सत्य सार कवि गोविंद जोगी सावधान मानद मदहीना धीर धर्म गति परम परवीना दोहा गुनागार संसार दुख रहित विगत संदेह तजी मम चरण सरोज प्रिय तिन्ह कहु देह नागेह चौपाई निज गुण श्रवण सुनत सकुचाही पर गुण गा सुनत अधिक हर्षाही समीतर नही त्याग ही नीति सरल सुवाऊ सवि सन प्रीति जप तप वरत दम संजम ने मा गुरु गोविंद प्रीद विप्रद पद प्रेमा श्रद्धा क्षमा माय त्रिदाता मुदिता मम पद प्रीतिय माया विरति विवेक विनय विज्ञाना गोद जथा रथ वेद पुराना दम्भ मान वद करी न गाऊ भूलि न देहु कुमार पाऊ गावी सुनी सदा मम लीला हेतु रहित पर हित रथ शिला मुनि सुनु साधु नह के गुण जेते कहीं ना सकी सारद श्रुति देते छंद कहीं सकना सारद शेष नारद शेष सुनत पद पंकज गए अस दीन बंधु कृपाल अपने भगत गुण निज मुख कहे सिरुनाई वार ही वार चरण ही ब्रह्मापुर नारद गए ते धन्य तुलसीदास आस वही जय हरि रंग रंगे दोहा रावण रावण आरी जसु पावन गावी सुनी जे लोग राम भगति दृढ़ पावी बिनु विराग जप जोग दीप सिखा समझुवती तन मन जनी हो सी पतंग वजी राम तजी काम मद करी सदा सतसंग इति नारद गीता संपूर्ण की गई रामचरितमानस से पंडित मिशान शर्मा द्वारा।